वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? सब खैरियत से हैं? ठीक ठाक। और मेरी तरफ से आप सब लोगों को सलाम और उम्मीद है कि आप लोग खुश होंगे और फिट और फेट होंगे। और मैं आज जा रहा हूँ ओल्ड कैंपस, आज थोड़ा काम है और इस सिलसिले में आज सुबह थोड़ा मैं जल्दी उठा हूँ और अब हम जाएंगे ओल्ड कैंपस। तो वहाँ पे मैं काम से भी जा रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि आप लोगों को कुछ आज नया दिखा दूँ। मैं जा रहा हूँ इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस, वहाँ पे थोड़ा मुझे काम है। और आज टेम्परेचर -1 है, लेकिन आज बड़ी मज़े की बात यह है कि बाहर सूरज निकला हुआ है, अच्छी खासी धूप है, तो मज़ा तो आएगा। और दूसरी बात यह कि आप लोगों ने पिछले वीडियोज़ में मुझे इतना बहुत सारा प्यार दिया और इसके लिए मैं आप लोगों का बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर लविंग माई वीडियोज़, वॉचिंग माई वीडियोज़। नेक्स्ट टाइम प्लीज़ न्यू कमर्स सब्सक्राइब माई चैनल और उसके अलावा आप उसका घंटी का आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं जैसे नई नई वीडियो अपलोड करूँगा आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएंगी। तो अभी चलते हैं ओल्ड कैंपस। जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था कि आज सूरज निकला हुआ है, दिन बहुत अच्छा है और अभी टाइम हो रहा है 10 बजे अभी सुबह के। तो ये 30 मिनट्स का सफ़र है यहाँ से जांजन यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस से ओल्ड कैंपस तक। और इस 30 मिनट्स में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि ओल्ड कैंपस की बस सर्विस यहाँ से कैसे जाती है। और जब से मैं चाइना में आया हूँ मैंने पेपर मनी कभी भी यूज़ नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे हर चीज़ ऑनलाइन पेमेंट होती है। हालांकि बस, ट्रेन, टैक्सी सब कुछ ऑनलाइन पेमेंट होती है, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेट अवेलेबल है और स्पीड भी काफ़ी अच्छी है, तो लोग उसका फ़ायदा उठाते हैं। जी दोस्तों, मैं बस स्टॉप पे तकरीबन पहुँच ही चुका हूँ और अभी मुझे वेट करना है बस का। और मेरे को बहुत ठंड लग रही है क्योंकि -1 के करीब है ना टेम्परेचर, तो सोच रहा हूँ कि मैं हेड को कवर कर लूँ। और ये कि बस तकरीबन आ जाएगी 10-15 मिनट में। हमारे पास एक बस की एपीपी होती है फ़ोन में, हम उस पर चेक कर सकते हैं कि बस कितने टाइम में आ जाएगी, 10 मिनट में, 5 मिनट में, इतना टाइम रह गया है। ठीक है, जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हो ये बस स्टॉप है और पीछे जो है वो स्टूडेंट खड़े हैं। ये कुछ घर जा रहे हैं, कुछ शायद अपने काम से जा रहे हैं, जैसे कि मैं जा रहा हूँ। और ये जो आप लोग देख रहे हो मेरे पीछे, ये बाइक्स हैं, ये बाइक्स हैं। और ये वाली जो बाइक्स हैं, ये जो आप देख रहे हो ना, ये लो, ब्लू, ग्रीन, ये सारी बाइक्स यहाँ पर जो है कंपनीज़ की हैं। इस पर स्कैन कोड लगा होता है और इस पर जो है आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करवानी होती है। कोई करीब काम है तो आप लोग ये बाइक भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर चाइना में मेन थिंग ये है कि आप डिसिप्लिन देखें कि बस में जाने के लिए भी पब्लिक का जो डिसिप्लिन है वो लाइन में खड़े होते हैं और कोई किसी को तंग नहीं करता और हर कोई अपने टाइम का वेट करता है। ठीक है, ज़रूरी नहीं है वो कितना जल्दी में है, क्या नहीं है। यहाँ पे ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऐसा है कि टाइम पे बस मिल जाती है। ठीक है, और सबको लाइन में खड़ा होना पड़ता है। वो ये नहीं देखते कोई फॉरेनर है, कोई क्या है, हर किसी को अपना राइट होता है ये सब यूज़ करने के लिए। तो भाई देखें कि यहाँ पे सब तहम्मुल और सब्र से अपना लाइन में खड़े होके वेट कर रहे हैं। तो अभी तकरीबन मुझे 10 मिनट हो चुके हैं, 15 मिनट अभी तक बस नहीं आई, लेकिन अभी हम वेट कर रहे हैं और काफ़ी सारे दोस्त स्टूडेंट मेरे साथ वेट कर रहे हैं। और जैसे कि यहाँ पर जो बस है, बस का सिस्टम है वो यहाँ पर ये है कि तकरीबन एक छोटी बस होती है जो कि स्लो बस कहलाती है, वो छोटी होती है और उस पर कम पैसे लगते हैं। और एक फास्ट बस होती है, ठीक है, वो उसके स्टाफ्स भी कम होते हैं और वो जल्दी पहुँचा देती है। तो मैं जिसका वेट कर रहा हूँ, अभी स्लो बस चली गई है क्योंकि मुझे स्लो बस में नहीं जाना था, क्योंकि उसमें मुझे 1 घंटा लग जाता है। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं अभी जाऊँ एक फास्ट बस में और जैसा जल्दी से जल्दी हो सके मैं वहाँ पहुँच जाऊँ।
तो अभी वेट करते हैं फास्ट बस का, जैसे आती है तो वी विल गो टू तियांजन यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस। फाइनली मैं बस के अंदर आ चुका हूँ और मैंने फ़ोन को ऑफ किया था क्योंकि मुझे बस का जो है वो पे करना था, पैसे पे करने थे, तो वो मैंने मोबाइल से पे किए और वीडियो भी मैं मोबाइल से बना रहा हूँ, तो मुझे मोबाइल बंद करनी पड़ी। और मैं चाहता तो किसी चाइनीज़ को भी बोलता वो मेरे लिए पे कर सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। इट्स ऑलराइट। लेकिन अब हम चलते हैं अपने सफ़र की जानिब। फी अमानुल्लाह। पहुंच गया हूं तियांजन यूनिवर्सिटी के पास में और अभी मैं बस से उतरा हूं। तो ये ओल्ड कैंपस तियांजन यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस से 30 मिनट के फासले पर है और ये ओल्ड कैंपस बहुत पुराना है। तकरीबन ये 1888 में बना था और ये कैंपस सिटी के सेंटर में है। तो जो हमारा न्यू कैंपस है वो एक मॉडर्न यूनिवर्सिटी है। ये ओल्ड कैंपस जो है वो एक पुराना आर्किटेक्चर बना हुआ है, लेकिन ऑफ कोर्स इनकी जो मेन पावर हर चीज़ ओल्ड कैंपस में होती है, तो इनका जो बड़े बड़े ऑफिसर सारे मेन कैंपस में बैठते हैं। लेकिन ज़्यादा स्टूडेंट्स और बड़ी रिसर्च और जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो है इनकी न्यू कैंपस में है। तो जो न्यू कैंपस है वो आउट ऑफ सिटी है, सिटी के बाहर है और वो वहाँ पर उन्होंने इतनी सारी फैसिलिटीज़ दी हुई हैं कि हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन जब कोई हमारा ऑफिशियल काम होता है या कोई इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस में जाना होता है या कोई ऐसा फंक्शन होता है जो कि हमें अटेंड करना होता है, न्यू कैंपस में हमें आने की होती है, या कोई हमें फ्रेंड से मिलना हो तो हम आ जा सकते हैं। तो अभी हम जा रहे हैं न्यू कैंपस। पहले हम जाएंगे इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस। इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस सारे जो इंटरनेशनल स्टूडेंट के जो अफेयर्स होते हैं वो सब वही डील करते हैं और इनका सिस्टम इतना अच्छा है कि 5 मिनट में या 10 मिनट में आपका काम कर देते हैं, मतलब आपको ज़्यादा वेट नहीं करवाते। और बड़ी जो मज़े की बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ वो ये कि यहाँ पे रूल ऑफ लॉ वो लोग फॉलो करते हैं, पब्लिक को बड़ी अवेयरनेस है। ये जब तक लोग खुद को नहीं बदलेंगे तब तक अल्लाह भी उनकी मदद नहीं कर सकता। तो मुझे यहाँ पे ये एक्सपीरियंस हुआ है कि रूल ऑफ लॉ को सबसे पहली जिम्मेदारी उसके पब्लिक पर है। तो मैं आपको तियांजन यूनिवर्सिटी का भी गेट, ये है मेन गेट तियांजन यूनिवर्सिटी का ओल्ड कैंपस का, और ये है रिवर और ये रोड है जहाँ से मैं इस तरफ से जो है मेरा स्टॉप था, मैं अभी इधर पहुँचा हूँ। और ये गेट के सामने की बिल्डिंग है। वो जो उस तरफ जो बड़ा टावर दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ये वाला, इसको बोलते हैं तियान था टावर। ये बड़ा टावर है और वो दूर से भी दिखाई देता है। इसके ऊपर चढ़ के जो पूरा सिटी का आप नज़ारा कर सकते हैं। तो अभी हम चल रहे हैं तियांजन यूनिवर्सिटी गेट के अंदर, हम क्रॉस कर रहे हैं जी। अभी मैं हूँ तियांजन यूनिवर्सिटी के अंदर, मैंने गेट क्रॉस कर लिया है और अभी मेरे बिल्कुल गेट के सामने ही है इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस। वहाँ पे मैं अपना काम करके मैं बस आपको दिखा दूंगा। चलते हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस। ये जो पीछे मेरे बिल्डिंग देख रहे हो ये गेट है इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस का। इसके ऊपर लिखा भी हुआ है
ये जो चाइनीज़ में लिखा हुआ है, उस तरफ चाइनीज़ में लिखा हुआ है इंटरनेशनल स्टूडेंट ऑफिस, वो भी हम चलते हैं अंदर की तरफ। मुझे उस ऑफिस की तरफ जाना है। इधर आपको जिस ऑफिस में जाना होता है वहाँ पे उस ऑफिस का नंबर लिखा होता है कि कौन सी ऑफिस में आपका कौन सा काम होगा। तो पहले जाने से पहले आप इंफॉर्मेशन ले लें कि कौन सी ऑफिस में आपका काम है। तो मैं जा रहा हूँ मेन ऑफिस की तरफ। लेट्स गो। University with teacher Chen in international student office. Yes, teacher. The university is a good university and welcome international students to come to our. ब्रिटानिया यूनिवर्सिटी में जो काम था मैं हो गया, मैं अभी वापस जा रहा हूँ। हसन रेस्टोरेंट यहाँ से तकरीबन 5 या 10 मिनट की दूरी पर है। सॉरी यार, 5 नहीं, बाय वॉक अगर हम जाएंगे तो लग जाएंगे तकरीबन 20 मिनट लग जाएंगे। लेकिन ये मज़े की बात है कि यहाँ पर पाकिस्तानी फूड मिलना बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन अगर मिल रहा है तो ये हमारी खुशकिस्मती लिस्ट है। अगर किसी दोस्त को कोई क्वेश्चन पूछना हो, कोई कमेंट करना हो, या चाइना के हवाले से या चाइना में स्टडी करने के हवाले से कोई बात करनी हो या किसी हेल्प की ज़रूरत हो, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में लिखिए और आप मुझसे क्वेश्चन ही भी कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, और जितना हो सकता है मैं आप लोगों की हेल्प करूँगा। और लेकिन इस सिलसिले को जारी रखने के लिए ये मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और इन बेल आइकन ज़रूर दबाएं, घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। जब भी मैं नए वीडियोस बनाऊंगा तो आप लोगों को बर वक्त मिल जाएंगी। मैं सोच रहा हूं कि बहुत जल्द अपना जो है वो स्कॉलरशिप पे कोई ब्लॉग बनाऊं, वीडियो बनाऊं, और वो आप लोगों के लिए हेल्पिंग हो, इंफॉर्मेटिव हो, ताकि आप लोग भी इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकें। ये कहना बहुत गलत है कि चाइना, बहुत बार सुना है कि चाइना कुछ भी नहीं है, लेकिन ये वहाँ बैठ के सिर्फ आप लोग अंदाजे लगाते हैं, लेकिन आप लोगों को नहीं मालूम कि चाइना कितना काम कर रहा है। और टेक्नोलॉजी की कंपटीशन में दुनिया में वो कैसे आगे जा रहा है, इकोनॉमी इनकी कितनी अच्छी हो रही है, कितनी यहाँ पे बड़ी रिसर्च हो रही है, बड़े बड़े रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं इनके पास, और इनका जो मेन फोकस है, हर फील्ड में ये रिसर्च कर रहे हैं। यहाँ पे जॉब्स हैं, कंपनीज हैं, ठीक है। और बड़ी बात ये कि यार आपको वहाँ यूरोप में जाने के लिए आप लोगों से जो है वो बहुत सारी चीज़ें टफ होती हैं जो हर कोई बंदा पूरा नहीं कर सकता, लेकिन ये आप लोगों को पैसे भी देते हैं, सब कुछ देते हैं, और इतनी टफ रिक्वायरमेंट भी नहीं है, और आपको वही स्टैंडर्ड, यूरोपियन स्टैंडर्ड की एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यार इसमें आप लोगों को क्या चाहिए, आपने सीखना है। तो भाई चाइना इज गोइंग टू बी बेस्ट नाउ, फ्यूचर एंड देन। तकरीबन हसन रेस्टोरेंट के पास करीब पहुंच ही चुका हूं, और आप लोग दुआ करेंगे वो खुला हुआ हो, क्योंकि
ये टाइम नहीं होता ना लंच का, ये बहुत जल्दी लंच कर लेते हैं, तो आई एम होपफुल कि वो अभी खुला हुआ और हमें खाने के लिए कुछ मिल जाए। और ये रेस्टोरेंट मतलब नॉर्मल सा है, ये नहीं कि हाई फाई है। बस एक चाइनीज़ बंदा है, कराची में काम करके आया है, किसी रेस्टोरेंट में काम करके आया है और वो ये सर्विस इधर प्रोवाइड कर रहा है। वही डिलीशियस खाने इधर बना रहा है, पाकिस्तानी डिशेस। तो मेरे पीछे ये जो देख रहे हो वाइट बोर्ड, ये है हसन रेस्टोरेंट। ठीक है, मैं अब इसी के अंदर जा रहा हूँ। रेस्टोरेंट यहाँ पर आप लोग देखोगे ना, यहाँ पर ये सारी पाकिस्तानी डिशेस बनी हुई हैं। मैं आपको लिस्ट दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इनको ऑर्डर करूँगा और ये हमें डिशेस बना के देंगे। बहुत अच्छा था और मैंने चिकन बिरयानी खाई और चिकन बिरयानी बहुत लजीज थी और वही सेम टेस्ट था जो पाकिस्तान में हम बनाते हैं, खाते हैं। तो यहाँ पर एक मार्केट है किसी रेस्टोरेंट के पास करीब में, तो पास में जो मेडिकल यूनिवर्सिटी है, वो मेडिकल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स मोस्टली इंडियंस हैं, पाकिस्तानी कम है। तो मोस्टली इस मार्केट से वो चीज़ें बाय करते हैं, वेजिटेबल, फ्रूट्स, वो सारी ज़रूरत की चीज़ें जो खाने पीने की मोस्टली जो है ना, वो यहाँ से बाय करते हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को उस मार्केट का थोड़ा छोटा सा विजिट करवा दूँ। ये है वो मार्केट। रोटी भी मिलती है और ड्राई फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और मसाले। यहाँ पर एक शॉप है जहाँ पर पाकिस्तानी मशान मसाले पड़े होते हैं। ये फ्रूट्स की शॉप है। खड़ा हूँ जहाँ पर पाकिस्तानी बहुत सारे प्रोडक्ट्स जैसे खाने पीने की चीज़ें, मसाले सारे पड़े हुए। जैसे मैंने आप लोगों को पहले दिखाया, मैंने ये मसाला नेशनल कोरमा, ये मसाला मैंने बाय किया है। थोड़ा बहुत महंगा होगा लेकिन ये मैं बहुत टाइम चला लूँगा, मेरे पास ख़त्म हो गया था। तो बाकी ये सारे मसाले पड़े हुए हैं इनके पास, पाकिस्तान के नेशनल की। तो ये एक अच्छी चीज़ है, यहाँ पे ऐसी चीज़ें मिलती नहीं है, बहुत कम मिलती हैं। ये एक ही शॉप है जहाँ से हम सब लोग बाय करते हैं। तो भाई कैसा रहा हमारा विज़िट, और मुझे तो बहुत बड़ा मज़ा आया और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा। और हमें बता दीजिए कमेंट सेशन में कि हम इसको और कितना अच्छा बेहतर बना सकते हैं। कोई अच्छे टॉपिक्स आपके जहन में हो तो मैं ज़रूर उस पर भी काम करूँगा। और मैंने आपको अपनी यूनिवर्सिटी दिखाई, हसन रेस्टोरेंट दिखाया, उसके बाद हम आ गए छोटा सा मार्केट का विज़िट जहाँ पर पाकिस्तान ही प्रोडक्ट्स, मसाले, खाने पीने की चीज़ें ये सब अवेलेबल थी। तो ये एक ही शॉप है जहाँ पर हम सब बाय करते हैं।
और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपना और अपने दोस्तों का और अपनों का सबका बहुत सारा ख्याल करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब खैरियत है? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत ठीक हूँ और फिट हूँ और कोई भी इधर परेशानी नहीं है। लेकिन आज मैं काफ़ी दिनों के बाद रूम से बाहर निकला हूँ, क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स थे, मैं उसकी तैयारी कर रहा था, प्रिपरेशन कर रहा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे एग्ज़ाम्स अच्छे तरीके से, मतलब बहुत अच्छे तरीके से हो गए। अभी मैं बाहर खड़ा हूँ, लेकिन आप लोग ऐसे ही मैं काफ़ी दिनों से सूरज ही नहीं देखा, तो मैंने सोचा आज सन बात लेता हूँ। तो आपको मैं यूनिवर्सिटी दिखाता हूँ कि आजकल पहले सर्दियाँ होती थी तो सारे जो ग्रीनरी थी ख़त्म हो गई थी। अभी आहिस्ता आहिस्ता सर्दी जा रही है तो ग्रीनरी वापस आ रही है। चेरी ब्लॉसम का मौसम है, फूल उगल रहे हैं। तो आप लोगों को दिखाऊंगा और यूनिवर्सिटी की सूरत हाल भी बता दूंगा कि इधर कैसी सूरत हाल है, और आपस में हम और बहुत सारी बातें भी कर लेंगे। तो आओ चलते हैं, देखते हैं, आपको यूनिवर्सिटी घुमाते हैं। तो अभी मैं ये सेंटर पे खड़ा हुआ हूँ, यूनिवर्सिटी के सेंटर पे। देखो ना, ये चारों तरफ ये जो रोड है ना, तो अब देखो ये सब सुनसान पड़े हुए हैं। तो फिलहाल कोई भी नहीं है, जाहिर है सब कोई घर चला गया। तो ये सारी बिल्डिंग्स हैं, सब कुछ बंद पड़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सेफ़ हैं, तो जो गवर्नमेंट बताती है हम उसको फॉलो करते हैं। ये अभी आप मेरे बैकग्राउंड में देख रहे हो, ये देखो यार रोड सारे कितने सुनसान पड़े हुए हैं, मतलब कोई नहीं। पहले यहाँ पे बहुत रश होता था, सब लोग इधर होते थे। ये केमिकल डिपार्टमेंट है, सबसे फेमस डिपार्टमेंट है पूरी चाइना का, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे बाहर से भी लोग आते थे इधर। तो अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं है, आप देख रहे हो ना। तो प्लीज़ आप लोग भी अपने मुल्क में, अपने घर में बैठे रहें, क्योंकि सिचुएशन ख़राब है। तो अभी आप हुकूमत का साथ दें, इंशाल्लाह ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। अच्छा, और ये जो रेस्टोरेंट है ना, ये रेस्टोरेंट आप जो देख रहे हो, ये फॉरेनर्स के लिए मोस्टली फॉरेनर्स यहाँ पे बैठते थे। हम बैठते थे, कोई ड्रिंक शिंक करते थे, लेकिन अभी ये बंद है यार। देखो बहुत मिस कर रहा हूँ मैं इसे, लेकिन इंशाल्लाह जल्दी खुल जाएगा। कभी कभी लैपटॉप लेके मैं यहाँ पे काम भी करता था, और बहुत अच्छा टाइम जब बोर होता था मैं वहाँ पे चला जाता था, क्योंकि वहाँ पे जब भी हम बैठते थे ना तो बैकग्राउंड म्यूज़िक चल रहा होता था, तो बहुत अच्छा फील होता था। तो आगे चलते हैं। ये देखो मज़ा आ रहा है, कितने अच्छे यार फूल देखो उगल रहे हैं। ये अभी स्प्रिंग का सीज़न है ना, तो ये अभी रेड कलर के हैं, फिर दूसरे भी कलर हैं, वाइट हो गया, पिंक हो गया, डिफरेंट कलर्स के हैं। तो मैं आपको ग्राउंड तक लेके जाऊंगा, आप लोगों को गोल्ड बिल्डिंग भी दिखाऊंगा, जो कि एंट्रेंस पॉइंट है यूनिवर्सिटी का। अच्छा, ये जो पॉइंट है, यहाँ पर बहुत ही पहले जो चाइनीज़ स्टूडेंट और फॉरेनर स्टूडेंट्स बहुत पहले रश होती थी। ये यूनिवर्सिटी का एक हब पॉइंट था, जहाँ पर ये कैंटीन है सामने, और यहाँ पर फ़ोटो स्टेट और उसकी चाइना मोबाइल की शॉप है। आगे जो है दूसरे शॉप्स हैं, ठीक है ना। ये ऊपर जो है ना रेस्टोरेंट्स हैं, ये ऊपर बहुत अच्छे ज़बरदस्त रेस्टोरेंट है फॉरेनर्स के लिए। और आप लोग ये ग्रीनरी भी देख रहे होंगे, ये फूल उगल रहे हैं। ये पहले सारे ख़त्म हो गए थे, अभी देखो यूनिवर्सिटी पूरी खाली है, यूनिवर्सिटी सारी बंद है, ठीक है। अभी कोई भी नहीं है इधर, सिर्फ फॉरेनर्स हैं। कोई इक्का दुक्का चाइनीज़ बैठे हुए हैं जिनको परमिशन मिली हुई है कि काम करने के लिए, ठीक है। फ़िलहाल यूनिवर्सिटी बंद है, सब कुछ ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको बाकी सारे स्पॉट्स भी दिखाऊंगा, लेकिन स्पेशल जो आज का दिन है ना, मैं आप लोगों को बताऊंगा। यहाँ पे डिफरेंट किस्म के फूल भी हैं। तो ये जो नदी है ना, ये पुल देख रहे हो, ये बिल्कुल गोल्ड बिल्डिंग के सामने है। ये नदी का रास्ता डायरेक्ट गोल्ड बिल्डिंग के पास ही जाता है। तो ऊपर रेड फ्लावर्स और नीचे गिरे हैं, तो पूरी ज़मीन भी रेड कर दी। मज़ा आ गया ना। जब यूनिवर्सिटी खुली होती तो फिर कपल्स बहुत चलते थे इधर इस मौसम में स्पेशली। डू यू लाइक चेरी ब्लॉसम? दीज आर फ्लावर्स। देखो अभी तो निकल रहे हैं, ये वाले बहुत प्यारे लग रहे हैं। वाह, मज़ा आ गया। ये रेड
रेड वाले तो बहुत हैं इधर। तो ये हमारी एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग है, अभी इस पर काम हो रहा है, ठीक है। और ये सामने गोल्ड बिल्डिंग है, मेन एंट्रेंस है वहाँ पे। और ये तो खूबसूरत ही है हमारी यूनिवर्सिटी की, देख लो भाई। तो इस बिल्डिंग में ना हमें मार्कशीट हर चीज़ मिल जाती है। तो सारा मशीन सिस्टम है, ऑनलाइन सिस्टम है, किसी को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, इसमें सब कुछ मिल जाता है। तो भाई देख लो, थोड़ा टूर कर लो यूनिवर्सिटी का। बस यार, कोई भी जगह कितनी भी खूबसूरत हो, उसकी खूबसूरती जो ना लोगों से होती है। अगर वहाँ पे कोई ना हो तो खूबसूरती किसी काम की नहीं। ये अभी एक और पॉइंट है मेरे बिल्कुल पीछे, ठीक है ना। ये स्पोर्ट्स ग्राउंड है, इसके अंदर बड़ा ग्राउंड है, इसमें जिम भी है, काफ़ी सारी गेम्स हम यहाँ पे खेलते थे। शाम के टाइम पे सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे आते थे और मतलब एक मेला लगा होता था। और इसके पीछे एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस है, जहाँ पे हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है। और यहाँ से मैं अभी आया हूँ। और इस तरफ से वहाँ बिल्डिंग देख रहे हो, वहाँ पे ये होटल है, इंटरनेशनल होटल है, तो फॉरेनर्स के लिए था पहले। तो पहले वहाँ पे जहाँ हम रहते हैं डॉर्मेट्रीज में, हॉस्टल में जगह नहीं होती थी तो हमें वहाँ पे ठहराते थे। तो सबसे पहले मैं वहाँ रहता था, 6 महीने मैंने वहाँ पे गुजारे। अच्छा, जिस स्पोर्ट्स ग्राउंड की मैं बात कर रहा था, वो यहाँ से रास्ता आता है और ये बिल्कुल सामने ये स्पोर्ट्स ग्राउंड है। और ये इंडोर गेम्स की बिल्डिंग है और इसमें ऊपर जिम है, डिस्को है। और यहाँ पे तो साइकिल्स हैं बहुत सारी, ये यूनिवर्सिटी की हैं। तो जब हम अंदर ग्राउंड में जाएंगे, थोड़ा ग्राउंड दिखाता हूँ, लेकिन है तो कोई नहीं, लेकिन दिखा देता हूँ। तो इन्होंने अभी ये बैरियर्स लगाए हुए हैं ग्राउंड को, ठीक अंदर कोई ना जाए। तो ये देखें कितना बड़ा ग्राउंड है, वहाँ पे बैठने की जगह है। और बिल्कुल सामने जो जाली लगी हुई है ना, उसके ऊपर ये बास्केटबॉल की कोर्ट्स हैं। तो इस तरफ ये टेनिस स्पोर्ट खेली जाती है और ये रनिंग के लिए, और बीच में फुटबॉल का ग्राउंड है। तो ये काफ़ी बहुत बड़ा है। शाम के टाइम पे ना पूरी यूनिवर्सिटी इधर, और जो एक्सरसाइज करने वाले भागम भाग, मतलब रनिंग करने के लिए आते थे, वर्जिश करने के लिए आते थे, खेलने के लिए डिफरेंट टीम्स। और वैसे सिटीज़ के भी बाहर के लोग भी आते थे खेलने के लिए। तो और यहाँ पे बल्ब से शाम को लाइटनिंग बहुत अच्छी होती थी। ये एक और ब्रिज है, ठीक है ना, उसी रोड पर ही है। तो इस कैंपस में बहुत सारी ऐसी ब्रिजेज़ हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी को सराउंडिंग पूरा जो है ना नदी ने घेरा हुआ है। ये वेस्ट वाटर को जो है ट्रीट करके ये पौधों को देते हैं। अभी ये सामने रही लाइब्रेरी। और ये जो रोड है ना मोस्ट बिजी होता है, बहुत पाँव रखने की जगह नहीं होती है। 40,000 स्टूडेंट हैं इस कैंपस में, सारे इधर रहते हैं और सारे कुछ ना कुछ बाई करते रहते हैं, सारी चीज़ें पार्सल इधर ही आते हैं। तो यहाँ पे पाँव रखने की भी जगह नहीं होती। और जब आप ब्रिज पे खड़े होते हैं तो बिल्कुल सामने लाइब्रेरी है हमारी। और ये बाकी उसका नदी वाला सीन, ठीक है। शाम के टाइम पे यहाँ पे कपल सीढ़ियाँ बहुत खेलते हैं, काफ़ी सारे स्केटिंग करते हैं यहाँ पे। सो पुल पे खड़े होगी जब आप इस को देखोगे ना, आपको एक जहाज़ की तरह दिखेगा। तो यहाँ पर लड़के और लड़कियाँ खड़े होके टाइटैनिक की तरह फ़ोटोज़ निकलवाते हैं। पुल के दोनों तरफ इस तरह ही है। ये नदी है जहाँ पर आपको ये जो दिखाई दे रहा है ना, ये एक जहाज़ की तरह दिखाई दे रहा है। इस पे लड़के और लड़कियाँ खड़े होके टाइटैनिक की तरह फ़ोटोज़ निकलवाते हैं। और वो उस तरफ स्टार दिख रहा है पानी में, वो है ना रात में इस पर चलता रहता है। सॉरी, सूरज की वजह से मैंने चश्मा पहन लिया। मेरे पीछे गोल्ड बिल्डिंग और ये पीछे नदी वाला जो पुल है ना, ये। तो हम चलते हैं यहाँ पे, मैं आपको वो दिखाता हूँ। तो गोल्ड बिल्डिंग पे आप देख सकते हैं ना, ये डेट लिखी हुई है 1895। ये हम डेट है इसकी। तो वो दूर से ना गोल्ड बिल्डिंग इस तरह दिखाई देती है, ये बिल्कुल गोल दूर से बहुत खूबसूरत इसका नज़ारा होता है। बस ये इंजीनियरिंग का एक शाहकार है। यहाँ पे क्लासेस भी होती हैं, ठीक है ना, कभी कभी, और बहुत सारे और फंक्शंस भी होती हैं, तकरीबात भी होती हैं। इसके बिल्कुल सामने परेड होती है डेली। उनका देखो सिंबल है, चाइना का जो है वो फ्लैग भी है। और बाकी यहाँ पे इसके सामने पार्क्स हैं, ग्राउंड है बैठने के लिए, और बिल्कुल इसके सामने और 2 चाइनीज़ यहाँ पे मेरी तरफ फ़ोटोज़। अच्छा, आप सोच रहे हैं कि मैं मास्क क्यों नहीं पहन रहा। यार मास्क इसलिए नहीं पहन रहा कि यहाँ पर इतने सारे लोग हैं नहीं, मेरे आसपास ऐसा कोई है नहीं, तो मुझे कोई इतना सेफ्टी का प्रॉब्लम नहीं है, तो इस वजह से मास्क नहीं पहना। आप लोग ज़रूर मास्क पहने, जहाँ पर लोग हों ज़्यादा हों वहाँ पे ज़रूर मास्क पहने, मास्क का इस्तेमाल करें, हाथ वॉश करें।
लेकिन वैसे ये मास्क मेरे साथ पड़ा हुआ, मेरे पास पड़ा ही हुआ है। मेरे को जहाँ ज़रूरत होती है मैं वहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ, ऐसी बात नहीं है। तो आप लोग ज़रूर यूज़ करना, ऐसा नहीं कि मेरे को देख के आप मास्क नहीं यूज़ करने, मास्क मस्त ज़रूर यूज़ करना, जहाँ पर भी हो, लोगों में हो, कहीं पर भी जाओ, मास्क लाजमी यूज़ करना। और ये है बैंक, मेरा कैश ख़त्म हो गया है तो मुझे कैश निकलवाना। और ये आ गए हम डायरेक्ट। और ये अरे यार बैंक बंद है, काम नहीं कर रहा, मतलब पैसे नहीं मिलेंगे यार। देखो मैं कितनी शिद्दत से आया और बैंक काम नहीं कर रहा। अब ऑनलाइन ही काम करना पड़ेगा बैंक का, मर गए। तो एक और बैंक खुली हुई थी, वहाँ से मुझे पैसे मिल गए तो मेरा काम हो गया। अभी मैं शॉप पे जाऊँगा, मुझे कॉफ़ी लेनी है, थोड़ा फ्रूट लेना है, क्योंकि बार बार बाहर नहीं निकलना मेरे को, तो काम भी करना है। और एक चाहिए योगर्ट आइसक्रीम वाला, ये फ्लेवर सही है। अच्छा मुझे मिल्क टी भी चाहिए, ये पाउडर है मिल्क टी का, तो 2 स्टिक्स चेंज आइए। चलो आज चेंज करके पीते हैं, देखते हैं कैसी है, टेस्ट कैसा है। और मुझे चाहिए कोल्ड ड्रिंक, थोड़ी एक कोल्ड ड्रिंक चाहिए, सारे रात को काम आ जाएगी। मुझे चाहिए कॉफ़ी, 3 कॉफ़ी स्टिक्स। अच्छा मैं वर्जिश करता हूँ तो मुझे बनाना चाहिए, कभी कभी काम आ जाते हैं ना खाने के लिए। 2 बनाना इज़ ओके। और क्या चाहिए भाई? आप सोच रहे हैं कि इतना सामान क्यों ले रहा हूँ, ये इसलिए कि 2-4 दिन तो मैंने बाहर निकलना नहीं है। तो भाई आप लोगों को भी कुछ चाहिए तो बताओ, मैंने आप लोगों के लिए भी बाय करना है, अदरवाइज़ यू नो मैं खा पी लूँगा। ये मेरा सामान काउंट कर रही है, आई डोंट नो। चाची छोटा बिल बनाना, यहाँ पे बिल आ रहा है मेरा, कितना आ रहा है? 16 युआन आया है भाई। इसने शॉपर के भी पैसे लिए हैं यहाँ पे। तो भाई आज के लिए इतना ही था, बस आप लोगों को यूनिवर्सिटी दिखाने दी। आप लोगों से बहुत दिनों बाद बात नहीं हुई, बात करनी थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आगे फैलाएं। बात कर, तब तक अपना ख्याल रखें, दूसरों का ख्याल रखें, अपने आप को प्रोटेक्ट करें। खुदा हाफिज़, फ़ी अमान।
pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch a love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store.
I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up, the world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Just pull me away, pull me away. Secret fantasies of me. Will they ever see the light of day, light of day? I don't know where you are, but I will find you. Just pull me away, pull me away. Secret fantasies of me.
Hey!